हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वन प्लस फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब यहाँ वॉल्यूम ऑप्शन पर आना है। अगर ये वॉल्यूम इस तरह से कम रहेगा, देखिए इस तरह से कम रहेगा या फिर बंद रहेगा, तो इस पूरे वॉल्यूम को फुल कर देना है। तो इस तरह से आप फुल कर लेना। देखिए, अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो इस तरह सही हो जाएगी। तो इतना करने के बाद आप चेक कर लेना। तो अब आना है बैक। अगर इतना करने के बाद भी सही नहीं होगा तो फिर देखिए, जो फ़ोन का पावर बटन है, जिस बटन से फ़ोन लॉक होता है, इस बटन को कुछ देर तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, तो रीस्टार्ट पर क्लिक करके फ़ोन को यहाँ से रीस्टार्ट कर देना है। तो देखिए, जब वो फ़ोन रीस्टार्ट होगा तो फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा। और फ़ोन के सिस्टम सेटिंग में कोई प्रॉब्लम रहेगा तो ठीक हो जाएगा। तो इस तरह भी आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। इतना करने के बाद अपने मोबाइल में इंटरनेट को चालू कर लेना है और फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और चेक करना है फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट। अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहेगा तो आप इसे कर लेना। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट करके रखेंगे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इन तरीक़ों की मदद से आप साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।